الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد حاضرین گرامی ہم اور آپ پچھلے دو دن سے نیکی اور برائی کے اسباب کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں یعنی وہ کون سے سبب ہیں کہ جن اسباب کو ہم اختیار کریں تو یہ اسباب ہمیں نیکیوں تک پہنچاتے ہیں اس سلسلے میں کل جب میں نے آپ کے سامنے یہ ذکر کیا کہ سچی توبہ آدمی اگر کر لیتا ہے تو یہ سچی توبہ آدمی کو نیکیوں تک لے جاتی ہے اس لیے کہ ہمارے گناہ ہماری نیکیوں کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں ہمارے گناہ ہمیں دوسرے گناہوں تک لے جاتے ہیں تو آدمی اگر سچی توبہ کر لیتا ہے تو یہ سچی توبہ آدمی کو پھر سے ایک مرتبہ نیکیوں سے جوڑ دیتی ہے پھر سے ایک مرتبہ نیکیوں سے اس کا رشتہ مضبوط کر دیتی ہے یہ بات کل جب میں نے کہی تو میرے نمبر پہ رابطہ کر کے ہمارے اپنے کچھ احباب نے یہ درخواست کی کہ یہ تو سمجھ میں آیا کہ توبہ کا بہت فائدہ ہے لیکن ہمیں یہ بھی بتایا جائے کہ توبہ کیسے کی جاتی ہے توبہ کرنے کا طریقہ کیا ہے توبہ کرنے کا سلیقہ کیا ہے آج میں نے اسی لیے مناسب سمجھا کہ موضوع کو آگے بڑھانے سے پہلے اسی مسئلے پر بات کر لی جائے کہ توبہ ہے کیا توبہ کہتے کس کو ہیں اس توبہ کے معنی و مطلب کو اگر ہم سمجھیں گے اور توبہ کا جو طریقہ کتاب و سنت میں سکھایا گیا ہے اسے ہم اپنی زندگی میں اپنائیں گے تو واقعی معنوں میں ہمارا اور آپ کا نیکیوں سے رشتہ جڑ جائے گا عربی زبان کا لفظ ہے لفظ توبہ لفظ توبہ کا معنی ہوتا ہے پلٹ کر آنا لوٹ کر آنا واپس آنا عربی زبان میں کہتے ہیں آب یعوبو یا تاب یتوبو تو اس کا معنی ہوتا ہے کوئی آدمی الٹے قدم آئے واپس آئے لوٹ کر آئے پلٹ کر آئے تو اس کو توبہ کہتے ہیں شریعت کی اصطلاح میں بندہ بندگی کے راستے سے بھٹک کر دائیں بائیں آگے ادھر ادھر کہیں نکل گیا ہو بندگی کا راستہ چھوڑ کر بھٹک گیا ہو بندگی کی حد سے آگے نکل گیا ہو تو اسے واپس ساری چیزوں کو چھوڑ کر بندگی کی راہ کی طرف لوٹنا اسی کو توبہ کہتے ہیں شریعت اسلامیہ کے اندر توبہ کا سیدھا سا معنی یہ ہے کہ جو بندہ اللہ سے دور ہو گیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آئے جو اللہ کی بندگی کو چھوڑ چکا ہے واپس بندگی کی طرف آ جائے جو شریعت اسلامیہ کی پابندی سے آزاد ہو گیا ہے وہ اپنے آپ کو واپس پابند کر لے جو بندہ نبی علیہ السلام کے دین کی تعلیمات سے آزاد ہو گیا ہے وہ اپنے آپ کو دوبارہ اسلامی شریعت کی ان تعلیمات میں باندھ لے اسی کو توبہ کہتے ہیں اور یہ معاملہ کہ بندہ آزاد ہو کر بے قابو ہو کر حد سے آگے نکل کر جانے کے بعد واپس لوٹ کر آئے پلٹ کر آئے اور پھر سے اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بنا لے اور پوری طرح اللہ کا بندہ بنا لے ایمان ہے تو اللہ کا بندہ ہے لیکن عمل نہیں ہے تو بندگی سے بہت دور تک جا چکا ہے پھر اسے واپس لوٹ کر بندگی کو مکمل کرنا ہے اپنے آپ کو پورا بندہ اللہ تعالیٰ کا بنانا ہے اسی کو توبہ کہتے ہیں سبحان اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بیان کی جس میں توبہ کی فضیلت بھی بیان کی اور توبہ کا معنی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا اللہ اشد فرحا بتوبت عبده من احدکم اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے واپس اللہ کی طرف پلٹ کر آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوتی ہے بلکہ اس سے کہیں زیادہ خوشی ہوتی ہے
जितनी खुशी तुम में से किसी आदमी को उस वक्त होती है जब वो आदमी सहरा में सफर करने के लिए निकला हो, उसके पास उसका सवारी का ऊंट है और उसी सवारी के ऊंट पर उसका खाना, उसका पानी, उसका दाना पानी सब कुछ रखा हुआ है। वो दौरान सफर एक जगह पड़ाव डालता है आराम करने के लिए, लेटता है, सहरा है, बयाबान है, दूर दूर तक कोई है नहीं, यहां थोड़ी देर आराम करने के लिए लेटता है। जब दोबारा आंख खुलती है तो क्या देखता है कि ऊंट पूरा सामान के साथ गायब है, जिसपे खाना है, जिसपे पानी है, जिसपे उसके आगे सफर का सारा इंतजाम है, खुद सवारी सब कुछ जा चुका है। ऐसी सूरत में एक आदमी की परेशानी की हालत क्या होती है? उसकी परेशानी की हालत यह होती है कि वो चाहे कितनी दूर दौड़ जाए लेकिन उसको लगता है कि मैं इस सहरा से निकल नहीं पाऊंगा। उसे एक तरह का यकीन हो जाता है कि अब मुझे मौत आने वाली है, थक हार कर, उकता कर, या फिर यूं कहे आजिज आकर, मजबूर होकर वो अपने आप को गोया हालात के हवाले कर देता है। अब जो होना है होगा, मेरे कुछ करने से होगा नहीं, मौत को अपनी निगाहों के सामने कोई बंदा देख रहा है। ऐसी हालत में वो लेट जाता है। जब वो लेट जाता है तब फिर दोबारा आंख खुलती है, लग जाती है आंख, और आंख लगने के बाद दोबारा जब आंख खुलती है तो क्या देखता है कि वो जो ऊंट चला गया था कि जिसके जाने के बाद मौत यकीनी नजर आ रही थी, पूरे साजो सामान के साथ वापस वो ऊंट उसी के पास मौजूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस ऊंट को वापस अपने सामने देखकर ये बंदा इस कदर ज्यादा खुश होता है कि खुशी में अल्लाह की तारीफ बयान करते हुए यूं कहता है कि ऐ अल्लाह ताला, अंत अब्दी व अना रब्बुक, तू मेरा बंदा है, मैं तेरा खुदा हूं, मैं तेरा रब हूं। यानी उसकी खुशी का यह आलम है कि उसको होश भी नहीं कि उसकी जबान से क्या अल्फाज निकल रहे हैं। वो कहना चाहता है कि अल्लाह ताला, मैं तेरा गुलाम हूं, तेरा बंदा हूं, और तू मेरा रब है कि तेरे फजल से यह जानवर वापस लौट आया। लेकिन खुशी के मारे, खुशी की शिद्दत में इस कदर ज्यादा बेकाबू है, उसे इसका भी होश नहीं कि जबान से क्या अल्फाज निकल रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अख्ता मिन शिद्दतिल फरह, खुशी के मारे उसने ये अल्फाज गलत बोल दिए या अल्फाज अदा करने में उससे गलती हो गई। हाजरीन गिरामी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में एक बात तो ये बताई कि बंदा जब तौबा करता है तो बंदे का फायदा कितना होता है आप अंदाजा लगाएं। जैसे वो आदमी, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, बंदा जब तौबा करता है तो अल्लाह भी उतना ही ज्यादा खुश होता है। सुभान अल्लाह। आप सोचें, अल्लाह ताला बेनियाज है, उसको तो मौत सामने दिख रही थी ना, बंदे को तो मौत सामने दिख रही थी, उसको तो अपना मतलब है, वो इतना खुश हो सकता है तो अल्लाह ताला बेनियाज है। हमारे लौटने ना लौटने से अल्लाह का कुछ नहीं जाता, कुछ नहीं आता। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बंदा तौबा करता है उतना ही ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला को खुशी होती है। इससे मालूम हुआ कि तौबा बहुत बड़ी इजाब, बहुत अजीम इबादत है, अल्लाह की बहुत बड़ी इबादत है। और वहीं ये भी मालूम होता है तौबा का मतलब क्या है। तौबा का मतलब यही कि जैसे कोई ऊंट अपने मालिक से के हाथ से छूटकर कहीं चला गया कि मालिक अगर ढूंढे तो भी ना मिले, इतनी दूर भाग गया कि मालिक की नजरों में नहीं आ रहा है और मालिक एक तरह से ये मायूस हो गया है। कोई बंदा अल्लाह ताला से दूर इतना चला जाए कि बंदा यह समझ रहा है कि अब मेरे लौटने का, सुधरने का, वापस मेरे अल्लाह ताला से जुड़ने का, दीनदार होने का, अच्छे होने का, नेक बनने का कोई इम्कान नहीं, ऐसे हालात के बावजूद बंदा पलट कर आए, इसका नाम तौबा है। इस हदीस में अल्लाह के नबी ने यह बता दिया कि बंदा तौबा कैसे करता है। मुख्तसर यह कि जहां से आप आगे निकले वहां से वापस पलट कर आ जाएं, जो रास्ता छोड़ चुके हैं उसे वापस अपना लें और जिस गलत रास्ते को पकड़ा हुआ है उसको छोड़ दें। सवाल यह कि यह तौबा कैसे की जाती है। अहले इल्म ने कुछ बातें बयान की है कि इन बातों की पाबंदी करे तो आदमी की तौबा मुकम्मल तौबा होती है, पूरी तौबा होती है। उनमें सबसे पहली चीज है, जिस गुनाह से या जिन गुनाहों से आप तौबा कर रहे हैं उन गुनाहों को छोड़ दें, उन गुनाहों को छोड़ना पड़ेगा। अगर आप तौबा कर रहे हैं, सच्ची तौबा कर रहे हैं, खालिस तौबा कर रहे हैं, तो जिस गुनाह से आप तौबा करना चाह रहे हैं आप उस गुनाह को छोड़ दें। नंबर दो, उस गुनाह के करने पर आप शर्मिंदगी महसूस करें।
यानी ये नहीं कि सिर्फ आपने जबान से कह दिया मैंने छोड़ दिया लेकिन दिल में अभी उसकी मोहब्बत बाकी है, नहीं, आपको शर्मिंदगी महसूस करनी चाहिए कि मैं गलत था, मैं नाफरमान था, मैंने अल्लाह ताला के सामने बहुत कुछ गलत किया है, शर्मिंदगी महसूस करें। और तीसरी चीज यह है कि आप इरादा यह करें कि आज गुनाह छोड़ रहा हूं, दोबारा गुनाह हरगिज नहीं करूंगा, यह गुनाह दोबारा हरगिज नहीं करूंगा। ये तीनों बातें होनी चाहिए, गुनाह छोड़ भी दे, गुनाह पे शर्मिंदगी भी हो और साथ में दोबारा गुनाह न करने का इरादा करें। ये तीन बातें सबसे पहले मरहले में हमें अपने अंदर पैदा करनी चाहिए। सबसे पहले तौबा करने में ये होना चाहिए कि तीन बातें पैदा करें। आपको और मुझको, मेरे और आपके गुनाह मालूम है, मेरे और आपके गुनाह हमें मालूम है, तो पहला काम ये कि गुनाह छोड़े, शर्मिंदा हो और वापस न लौटने का अज़्म करें। इस मामले में लोग दो गलतियां करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका मामला यह है कि वह तौबा का मतलब यह समझते हैं कि नमाज में हाजिर हो तो अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ लें या अल्लाह के सामने हाथ उठाकर दुआ करें कि अल्लाह माफ कर दे और वापस जाकर फिर वही काम करते रहें। यहां तौबा भी चलती रहे, वहां जाकर काम भी दोबारा वही करते रहे। शायर ने कहा ना, रात को बादा पिया, सुबह को तौबा कर ली, रिंद के रिंद रहे, हाथ से जन्नत न गई। यानी रात को शराब पिया, सुबह में तौबा कर ली, शराबी का शराबी भी हूं, जन्नत भी हाथ से मेरे नहीं जाती है। नहीं, ऐसा नहीं चलता है मामला, मामला ऐसे नहीं चलता। तो एक गलती तो बहुत सारे वो लोग हैं जो गुनाह छोड़ते नहीं, गुनाह से वापस न लौटने का इरादा करते नहीं, बाकी हैं गुनाह पे इसरार कर रहे हैं और फिर भी तौबा करना चाहते हैं, एक गलती ये करते हैं। और दूसरी गलती कुछ लोग ये समझते हैं कि भाई जब तक मैं गुनाह पूरी तरह छोड़ नहीं दूंगा मैं अल्लाह के पास माफी नहीं मांगूंगा, यह भी गलती करते हैं। ये जो बात है गुनाह छोड़ने की, तो गुनाह छोड़ने का मतलब लोग ये समझते हैं, मिसाल के तौर पर किसी आदमी को शराब की लत है, वो आदमी ये समझता है कि नहीं मैं शराब पूरी छोड़ दूंगा फिर आकर अल्लाह के सामने माफी मांगूंगा। नहीं, छोड़ने का मतलब ये है कि आप अभी के अभी इरादा कर ले। मिसाल के तौर पर आज आप यहां बैठे सुन रहे हैं, हमें से हर किसी को अपने गुनाह मालूम है, हमें से हर किसी को अपने गुनाहों का पता है, हम अभी के अभी आजम कर ले कि अल्लाह ताला आज से तय कर रहा हूं कि मैं गुनाह छोड़ रहा हूं, ये गलती जो मेरी जिंदगी में नहीं करूंगा, ये है छोड़ना असल में। और अब इस इरादे के बाद आप जम जाएं इस इरादे पर, ये आपकी असल में तौबा है, असल तौबा ये है। तो यहां दो गलतियां करती है, जो गुनाह छोड़ने की बात है इसमें कुछ लोग तो ये कि गुनाह छोड़े बिना तौबा और इस्तिग़फार पर लगे हुए हैं, और वही कुछ लोगों का मामला ये कि गुनाह छोड़ने का मतलब ये कि लोग कहते हैं मुझसे गुनाह छूट नहीं रहा है मैं तौबा कैसे करूं, मुझसे गलती छूट नहीं रही है मैं तौबा कैसे करूं, मुझसे फलां बुराई छूट नहीं रही मैं तौबा कैसे करूं, फलां गलत आदत से मैं पीछा नहीं छोड़ा पा रहा हूं मैं कैसे तौबा करूं। नहीं, आप अज़्म करें तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक होगी। हां, यह बात है कि आपने पक्का इरादा किया, सच्चा अज़्म किया, तौबा की, फिर उसके बाद नफ्स ने भड़काया, फिर गलती कर ली, अब दोबारा तौबा करें। आप हर बार पक्की तौबा करें, यह बात याद रखें, तौबा के अंदर भी एक कमाल अल्लाह ने यह रखा है कि आपकी तौबा एक बार टूटेगी, दो बार टूटेगी, लेकिन अगर आप सच्चे हैं तौबा करने में तो टूटते टूटते ही यह तौबा फिर जुड़ जाएगी। एक वक्त आएगा कि आप का इरादा आप खुद नहीं तोड़ेंगे, आप ये सोचेंगे कि भाई आज इरादा किया कल फिर गुनाह कर लिया, आज सच्ची तौबा की फिर कल गुनाह कर लिया, कोई बात नहीं, आप तौबा करें सच्चे दिल से, अज़्म के साथ, पक्के इरादे के साथ करें, और फिर भी अगर गुनाह हो रहा है तो इंशाअल्लाह वो वक्त भी आएगा कि आप अगर वाकई मानों में अपने आप को मलामत भी करेंगे और तौबा का दरवाजा भी खटखटाते रहेंगे तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए तौबा पक्की कर दी जाएगी और आप मजबूती से अपनी तौबा पे इंशाअल्लाह कायम रहेंगी। ये है तौबा करने का तरीका। हां, अहले इल्म ने कुछ और बातें बयान की, जैसे मिसाल के तौर पर एक बात यह बयान की कि आप तौबा सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए करें, इसलिए नहीं कि दुनिया में मेरा नाम हो, मैं नेक हो जाऊं, लोग मेरी इज्जत करें, फलां करें, नहीं, आप मुखलिस हो तौबा के अंदर। एक बात यह भी अहले इल्म ने लिखी है कि तौबा आदमी को गरगरा, मौत का गरगरा, यानी रूह जब आके हलक में अटके उससे पहले पहले तौबा करनी चाहिए, इसलिए कि उसके बाद अल्लाह ताला तौबा कबूल नहीं करता। अब इसमें भी एक मसला बता दूं, बहुत सारे लोग तौबा करने में ताखीर करते हैं, तौबा का अदब अल्लाह ने यह सिखाया, इन्नम तौबतु अलल्लाहि लिल्लदीन यअमलून अस्सुअ बिजहाला थुम्मा यतूबून मिन करीब,
आपको गुना हुआ, गुना के फौरी बाद आप तौबा करें, तौबा को ताखीर पे मत डालें, डिले मत करें, फौरी तौबा करें। हां अगर अल्लाह ना करे, अगर आप तौबा नहीं कर सके हैं, ये अल्लाह का करम है कि मौत का गरारा आने तक भी अल्लाह ताला के पास आपको छूट है तौबा की। लेकिन करना कब है? करना फौरन है, जैसे ही आपको कोई गुनाह आपका याद आया, जैसे ही आपने गुनाह किया फौरन आपको तौबा करना चाहिए, यह भी जिक्र किए। और उसके साथ एक बड़ा मसला यह भी आप याद रखें कि तौबा में एक बड़ी अहम बात यह भी आपको याद रखनी चाहिए कि अगर तौबा बंदों के मामलात हुकूकुल इबाद से मुताल्लिक हो तो इन सारी तालीमात के साथ साथ जिस आदमी का हक मारा है या तो उसे हक लौटा दें, और हक अगर दे नहीं सकते सामने जाकर उस हक से अपने आप को आजाद करवा लें। दो में से एक करने ही पड़ेंगे आपको, या तो उसका हक लौटा दें आप, जो आपने लिया है वो हक लौटा कर फिर ये सारी चीजें तौबा इस्तगफार करें, और अगर मामला ये है कि चीज आप लौटा नहीं पा रहे हैं, हक लौटा नहीं पा रहे हैं आप, उसका सामने जाइए इकरार कीजिए, भाई आपका फला हक मैंने मार लिया था, अदा करने की ताकत भी नहीं, अल्लाह के लिए माफ कर दो। अगर वो माफ कर दे तो ठीक, और अगर वो माफ ना करे तो उसे इख्तियार है, ये भी याद रखना चाहिए। हमारे समाज में एक मसला ये भी है, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि मैंने आपको तकलीफ दे दी, मैं आकर माफी मांग लिया तो समझे मैंने अपने आप को आजाद कर लिया। नहीं, आप आजाद नहीं है। सामने वाला जब तक अपने हक से दस्तबरदार ना हो जाए, जब तक वह मुआफ ना कर दे, आपके मुआफी मांगने से मुआफी नहीं मिल जाती। तो इसीलिए इस्लामी शरीयत यह कहती है कि बंदे को सबसे ज्यादा हुकूकुल इबाद में हक तलफी करने से बचना चाहिए, इसलिए कि आपके मुआफी मांगने के बावजूद भी वह मुआफ ना करे तो मसला यह हुआ कि आप जहां के वहीं अटके हुए हैं। तो यह मामला हुकूकुल इबाद के सिलसिले में है कि आपको बंदे के पास जाकर अपने आप को उसके हक से बरी करवा लेना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम का मामला एक से जायद मरतबा हुआ कि आपने अपने आप को पेश कर दिया, हत्ता कि वफात से करीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के दरमियान खड़े होकर कहा कि देखो मैं दुनिया से जाने से पहले चाहता यह हूं तुम में से जिसका भी कोई हक मुझ पर बनता है मुझसे ले ले, अभी के अभी ले ले, आखिरत में मैं कुछ देने के काबिल नहीं। ये जो मसला है, इस मसले को हमें समझना चाहिए कि हमारी तौबा पूरी उस वक्त होती है जब हम इस मामले में भी पूरे के पूरे उतरे। हाजिनी गिरामी, बात को मैं ज्यादा तूल देना नहीं चाहता, एक और मसला मुख्तसर जिक्र करके बात को समेट लेता हूं। हम दो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, एक होता है तौबा और एक होता है इस्तिगफार, एक होता है तौबा और एक होता है इस्तिगफार। तौबा और इस्तिगफार में फर्क क्या है? आमतौर पर तौबा और इस्तिगफार एक दूसरे के साथ इस्तेमाल किए जाते हैं। इस्तिगफार का मतलब यह कि अल्लाह तबारक व तआला से मुआफी मांगी, अल्लाह ताला से मुआफी मांगी, कहें कि अल्लाह ताला तू मुआफ कर दे। और तौबा का माना यह कि मुआफी मांगने के साथ साथ बाकी जैसे शर्मिंदगी महसूस करना, दोबारा वह गुनाह न करने का इरादा करना और उस गुनाह को छोड़ देना, तौबा में ये सारी चीजें शामिल होती हैं। तो गोया इस्तिगफार तौबा का एक हिस्सा है, तौबा एक आम मसला है, उसका एक हिस्सा इस्तिगफार है। हम और आपको अपनी जिंदगी में तौबा व इस्तिगफार के इन रास्तों को, इन तरीकों को सीख कर अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो बातें कही सुनी गई हैं उनको समझकर अपनी जिंदगी में सच्ची तौबा करने वाला मुसलमान बनाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।